मलाइका अरोड़ा खान ने अपने 22 साल के लड़के से पूछा कि तुम कितनी लड़कियों के साथ अभी सोए हो, पहली बार तुमने कब अपनी वर्जिनिटी लूज करी थी। इन्हें अभी इंटरनेट पे बहुत ट्रोल किया जा रहा है। इन्होंने गेम के दौरान अपने 22 साल के लड़के अरहान से सवाल पूछे। इंटरनेट पे लोगों का गुस्सा भरा है। एक यूजर ने कहा कि मॉडर्न बनने की आड़ में माँ बेटे के रिश्ते की लिमिट कहाँ गई, ये लिमिट नहीं भूलनी चाहिए। कितनी शर्मनाक बात है। ये सेलिब्रिटी इंडिया की संस्कृति खराब कर रहे हैं, उसे बिगाड़ रहे हैं। ये कैसे संस्कार है। सोशल मीडिया पे बवाल हो गया माँ और बेटे के रिश्ते को लेकर ऐसे सवाल।